नमस्ते, मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। मौसम बदल रहा है और बदलता हुआ मौसम अपने साथ कुछ परेशानियां लेकर के आता है और एक बहुत आम समस्या इस चेंज ऑफ वेदर से होती है, जो कि है सर्दी ज़ुकाम हो जाना, नज़ला हो जाना, यानी रनिंग नोज़ या फिर गला चोक हो जाना। ऐसे में ये बहुत आवश्यक है कि बदलते हुए मौसम में आप योगाभ्यास करें। अगर आपको भी लग रहा है कि ये बदलता हुआ मौसम कहीं ना कहीं हमारी नाक बंद कर रहा है या रनिंग नोज़ हो रही है, तो ऐसे में आप करेंगे विरेचन गति का अभ्यास। मैं सिखाऊंगी आपको कैसे करनी है विरेचन गति। विरेचन गति को आप धरती पर बैठ करके करेंगे, क्रॉस लेग्ड पोजीशन में बैठ करके करेंगे। यदि आप क्रॉस लेग्ड पोजीशन में नहीं बैठ सकते तो आप इसे खड़े होकर के भी कर सकते हैं। विरेचन गति के चारों स्टेप्स हम यहाँ पर सीखेंगे आज। पहले स्टेप में हम क्रॉस लेग्ड पोजीशन में बैठेंगे, हाथों को 90 डिग्री के एंगल पर टिकाएंगे। आप देख रहे हैं हमारे हाथों का जो आकार है वो 90 डिग्री के एंगल पर हो गया है। सांस भरते हुए हाथों को उठाना, सांस छोड़ते हुए वापस ले जाना और मनोवाह नाड़ियों पर पड़ने वाले प्रेशर को अनुभव करना। कम से कम 100 बार ऐसा करना। हाथों को खोलना, पूरा गहरा सांस लेना, सांस छोड़ देना, यानी 3 बार डीप ब्रीदिंग करना। ये तो हुआ पहला स्टेप। दूसरे स्टेप में आप दाएं अंगूठे से दाएं स्वर को, यानी राइट अंगूठे से राइट नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे और बाएं लेफ्ट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल करते जाएंगे। फोर्सफुल एक्सहेलेशन और एक्सहेलेशन के साथ पेट के कॉन्ट्रैक्शन पर फोकस करना। पचास बार ऐसा करना। हाथ को हटा लेना, पूरा गहरा सांस लेना, सांस छोड़ देना। फिर दाएं हाथ की तीसरी उंगली से बाएं स्वर को बंद करना और राइट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल करना। पचास बार ऐसा करना। हाथ को हटा देना, डीप ब्रीदिंग, एक्सहेल, 3 बार डीप ब्रीदिंग। चौथे और अंतिम स्टेप में आप अंगूठे और तीसरी उंगली दोनों का प्रयोग करेंगे और ऑल्टरनेट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल करेंगे। हम सांस किसी भी स्वर से नहीं ले रहे हैं, सिर्फ एक्सहेल कर रहे हैं। 2 एक्सहेलेशंस के बीच का जो पॉज है उसमें नेचुरली आप सांस ले लेंगे। उसके लिए आपको फोर्सफुल इनहेलेशन की आवश्यकता नहीं है। ऐसा कम से कम 50 बार करना। हाथ को वापस ले आना, पूरा इनहेल करना, एक्सहेल कर देना 3 बार। यानी कि जब आपने दोनों स्वर से किया तो आपने 100 बार किया, फिर एक नॉस्ट्रिल से 50 बार, दूसरे से 50 बार, फिर ऑल्टरनेट से 50 बार। ये एक राउंड है। आप 3 राउंड्स तक इसे रिपीट कर सकते हैं। विरेचन का यदि आप विरेचन के सभी स्टेप्स का नियमित अभ्यास करेंगे तो आप देखेंगे कि बदलता मौसम आपको सर्दी जुकाम देकर के नहीं जाएगा। इनफैक्ट आप इस बदलते मौसम का आनंद ले पाएंगे, आप प्रकृति का आनंद ले पाएंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। एक काम और कीजिएगा, अगर आपको भी मौसम बदलने से सर्दी जुकाम हो गया है तो आप अमरूद ले लीजिए और अमरूद को लेकर के बेक कर लीजिए। जिस प्रकार से हम बैंगन का भरता बनाने के लिए बैंगन को बेक करते हैं, यानी जला देते हैं अग्नि पर रखकर, ऐसे ही अमरूद को लीजिए, उसे जला दीजिए। जब वो पूरी तरह से काला हो जाए तो उसके काले हिस्से को उतार दीजिए और अंदर जो अमरूद निकलेगा उसका पल्प तो चबा के खा लीजिए और जो बीज हैं उनको निगल लीजिए। बीज को चबाना नहीं है। ऐसा आप 2-3 दिन करेंगे, आप देखेंगे कि आपका सर्दी जुकाम छूमंतर हो जाएगा। अगर आपके मन में भी अपनी समस्याएं हैं, आपकी फिजिकल प्रॉब्लम्स हैं, मेंटल प्रॉब्लम्स हैं, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ हैं, आप हमें अपने प्रश्न भेजिए। हम निश्चित रूप से आपके प्रश्नों का उत्तर योगमय समाधान लेकर के आएंगे।